We begin with, okay, I'll give you 2-3 minutes to all three of you, Mohammed Asad, Gagan and Nishtha. आप अपना ऑब्जेक्ट ले आइए और आपने उसके ऊपर जो बोलना है 3-4 lines अपने माइंड में सोचिए, क्या 3-4 lines आप बोलना चाहोगे इसके बारे में सबके आगे, ठीक है? So take your time and think. Okay, now what we will do, हम सब क्या करेंगे, हम सब इनके बोलने के स्टाइल को ऑब्जर्व करेंगे, ये कैसे बात कर रहे हैं, ये क्या एक्सप्रेस कर रहे हैं, कैसे एक्सप्रेस कर रहे हैं, और फिर हम डिस्कशन करेंगे, ठीक है? तो बाकी हम सब लोग क्या कर रहे हैं, हम इन्हें ध्यान से सुन रहे हैं और ऑब्जर्व कर रहे हैं कि ये कैसे बात कर रहे हैं. आर वी ऑल क्लियर अबाउट इट? शो मी थम्स अप इफ यू आर क्लियर विद द टास्क. ओके, आई सी निष्ठा, आई सी पाखी, ग्रेट. Ronak, you're still confused? No response? Okay. So, first chance. Okay, first Gagan will speak. Second will be Nishtha's turn. And third will be Mohammed Asad's turn. Mohammed, you're there? Yeah, you're there. All right. Okay, so people, I'm just changing the setting. Jo bhi speaker hoga hamara. Okay. उनको we'll put in the spotlight so that we all can see them. Mohammed Asad, I've sent you the prompt. Let me just put you in the spotlight. Okay. Okay. Yeah. Ma'am, can I, ma'am, start? Yeah, begin please. My favorite object is pencil. It will draw anything. It will write anything. Teachers is also used this and this is a ma'am. This is ma'am good object for writing and drawing. Okay. Anything else you want to add on? Okay, fine. Okay, Gagan, you may mute yourself. Okay, next was Nishtha. Nishtha, unmute and let me put you in spotlight first, okay? Yeah, go ahead. My name is Nishtha Jain from class 3rd F. Okay. My favorite thing is bookmark. Bookmark is used to... To mark the page. Yes, ma'am. Mark the page that you are digiting. Okay. I made 3 bookmarks. Okay. Would you like to talk anything about it more? आप अपने bookmarks के बारे में और कुछ बोलना चाहोगे? Yes, ma'am. Yeah, please share. I add some glitters on my bookmark. Okay. And beautiful papers like orange, pink, red, yellow, and green. Okay. Right. Thank you. That's nice. You may mute yourself there. Okay, ma'am. Thank you, ma'am. Okay, Mohammed Asad, I'm sending you the prompt and I'm also putting you in spotlight. My favorite thing is sharpener. Mm-hmm. It helps us to sharpen pencil. It helps us to... Yeah. It is always available in different colors. Okay. And designs. Okay. Right. Anything else you want to add on? Aur kuch bolna hai? No. Okay. Fine. And we are giving one chance to one more person. Dhruvika? Okay. Dhruvika, I've sent you the prompt. Let me just put you in spotlight. Yes, Dhruvika. Hello, everyone. My name is Dhruvika Sharma of class 3D. This is my toy. Its name is Dora.
It have a little star, and it has. And what it has? And it has beautiful hairs. Okay. My mother gave me on my birthday. It special me because it gives my mother to me. Okay, this gift is special for you because this mama has given to you. Okay, that's amazing. Wow. You want to say something more? No, ma'am. Okay, then thank you, ma'am. Yourself. You're welcome. Okay, people. Now all other people, now it's your role. Okay? अब हमने फोर लोगों का बोलने का स्टाइल देखा. अब मुझे बताओ आपको सबसे अच्छा किसका स्टाइल लगा और क्यों लगा. Who will share? किसका स्टाइल सबसे अच्छा था? निष्ठा का अच्छा था, मोहम्मद असाद का अच्छा था, या फिर गगन का अच्छा था, या दीपिका का अच्छा था? Okay, Pulkit? Ma'am, I think Dhruvika's was good. Okay. क्या अच्छा लगा आपको Dhruvika के स्टाइल में? Ma'am, because he tells the qualities of his toy and tell many things how she likes it and many things. So I choose Dhruvika. Okay. So can I say content? आपको yes. इसका content अच्छा लगा? Yes, okay, ma'am. Fine. Okay. Fine, Pulkit. Kavya? Ma'am, hum sunaye four lines. No, Kavya, I've asked a question whose way of talking was the one that kept you engaged and why. So you have to answer that question. Ma'am, please repeat. The question is, aapko kiske baat karne ka style achha laga tha aur kyun laga tha? Think and let me know. I'll get back to you in a minute. Okay, Baki. Ma'am, मुझे ध्रुविका का अच्छा लगा. Okay, क्या अच्छा लगा ध्रुविका के स्टाइल में? Ma'am, उसने qualities बताई toy की and किसने दिया वो भी उसने बताया. Okay, so the content was good. Yes, ma'am. Shared, all right. Shaurav? Ma'am, yes. Yeah, please answer. Ma'am, sir. Okay. What was good about it? Kya acha laga tha aapko? उसका बात करने का ढंग अच्छा लगा, उसका बॉडी लैंग्वेज जैसे वो बात कर रहा था बैठ के वो अच्छा लगा. मैम लैंग्वेज आपको लैंग्वेज अच्छा लगा. ओके, लैंग्वेज में क्या चीज प्रिसाइसली अच्छी लगी? द वे ऑफ टॉकिंग? यस मैम. बात करने का तरीका? ओके. आदित्य? मैम हमें गगन अच्छा लगा. ओके, रीजन? मैम गगन ने बहुत अच्छी, मैम गगन की क्वालिटी ये थी, उसने मैम उसकी जो पेंसिल थी बहुत अच्छी थी और मैम उसने जो लाइंस रिपीट्स की वो भी बहुत अच्छे से कहा और मैम उसने जो वो उसने जो लैंग्वेज बोली वो भी मैम हमें अच्छी लगी, इसलिए मैम हमने गगन को कहा. ओके फाइन. अक्षता? मैम जो निष्ठा ने बनाया था हमें, जो निष्ठा ने बनाया था हमें वो बहुत अच्छा लगा, इसलिए क्योंकि उसने बताया था कि उसने कैसे डेकोरेट करा था और उसने लैंग्वेज जो बताई थी बहुत अच्छी थी. ओके जागृत? Jagrat, please unmute yourself. But I've already sent you the prompt. Okay. So people,
Why did we do this activity? Let's understand that now. हमने ये एक्टिविटी किया ये देखने के लिए कि हम सब कैसे कम्युनिकेट करते हैं. अब आप सब ने एक चीज ऑब्जर्व करा कि किसका कंटेंट अच्छा लगा, किसका वे ऑफ स्पीकिंग अच्छा लगा आपको, राइट? व्हाट अबाउट द बॉडी लैंग्वेज पार्ट ऑफ इट? जब आप किसी से बात करते हो, अगर आप स्माइल के साथ नहीं होते हो तो क्या आपका मन करता है किसी से बात करने का, अगर वो स्माइल ना कर रहा हो? है ना, नहीं ना. अगर मैं साथ से बैठी रहूं और आप बोलते रहो, आप एक्साइटेड हो, आपका मन करेगा मुझसे बात करने का? आप सोचोगे ना क्या हो गया इसको, राइट? उसी तरीके से हम कैसे बैठे हैं, हम कैसे बात कर रहे हैं, ये सब क्या है? कम्युनिकेशन का पार्ट है. और हम सब कम्युनिकेटर्स हैं, हम सब कम्युनिकेट कर सकते हैं. बट इम्पोर्टेंट क्या है? स्किल पे फोकस करना, दैट हाउ वी कैन बिकम गुड कम्युनिकेटर्स. कैसे हम अपनी बात कन्वे कर सकते हैं, ओके? तो इसके लिए हम सबको बनना होता है इफेक्टिव कम्युनिकेटर. आपको पता है इफेक्टिव कम्युनिकेटर का मीनिंग क्या है? एनीवन नोज इट? ओके, इफेक्टिव कम्युनिकेशन होती है कि जब आप बात कर रहे हो, ठीक है, तो जो बात आपकी सुन रहा है ना, वो सारी बात सुने, उसको आपकी बात इतनी अच्छी लगे जैसे आप कर रहे हो, ठीक है? और जब आप किसी की बात सुन रहे हो तो आप उसकी सारी बात सुन रहे हो, वो क्या कहना चाह रहे हैं. तो जब हम कम्युनिकेशन बोलते हैं ना, हम सिर्फ सोचते हैं कि हमें अच्छा बोलना आना चाहिए. नो, हमें एक्चुअली सुनना भी उतना ही अच्छा आना चाहिए. सो इट इज अबाउट स्पीकिंग एंड लिसनिंग बोथ, ओके? सो इन टुडेज क्लास वी विल फोकस ऑन स्पीकिंग स्किल्स मोर, ऑलराइट? स्पीकिंग हम कैसे अच्छी कर सकते हैं टू बिकम अ बेटर कम्युनिकेटर. अब जब ये सब चारों प्रेजेंट कर रहे थे तो किसी ने कहा मुझे इसका कंटेंट अच्छा लगा, किसी ने कहा कि मुझे उनके बोलने का ढंग अच्छा लगा, किसी ने कहा कि उसकी जो पेंसिल थी उसने उसके लिए बहुत अच्छे से बोला. माई ओनली कंसर्न इज कि जब ये सब बात कर रहे थे, डिड यू ऑब्जर्व देयर फेशियल एक्सप्रेशंस? डिड यू सी देयर बॉडी gestures? Did you see gestures coming out? Did you see their facial expression? तो अगर मैं वो पूछूं कि किसके फेस पे आपको स्माइल दिख रहा था, तो आप किसका नेम लोगे? Please type your answer in the chat. आप किसका नेम लोगे? किसके फेस पे थोड़ा स्माइल था? Was it Nishtha? Was it Dhruvika? Was it Gagan? Or was it Mohammed Asad? Okay, Pulkit says Dhruvika. Okay. और कौन आपको confident दिख रहा था बैठे हुए? क्योंकि जब हम कोई बात बोलते हैं तो हम confidently बैठते हैं ना. So confident sitting में क्या होता है? आपके shoulders पीछे की तरफ होते हैं. So which means you are sitting confidently and saying. तो किसकी body language से आपको feel आ रहा था कि हाँ इसे क्लियरली पता है इसने क्या बोलना है? सो हु यू फेल्ट वॉज कॉन्फिडेंट? प्लीज टाइप योर आंसर. ओके, आदित्य सेज गगन, ध्रुविका. ओके, ऑलराइट. इफ आई से ऑल फोर वर गुड बिकॉज दे ट्राइड इट ऑन द स्पॉट, बट हम इसे और अच्छा कैसे बना सकते हैं? कम्युनिकेशन के कॉम्पोनेंट्स को देखकर, ओके? और कम्युनिकेशन के दो कंपोनेंट्स होते हैं. वन होता है वर्बल, वन होता है नॉन वर्बल. वर्बल में आपका आता है लैंग्वेज, आप कैसे वर्ड यूज कर रहे हो, आपका कंटेंट क्या है, आप कैसे, आपका वे ऑफ टॉकिंग क्या है, ओके? और नॉन वर्बल में आपका बॉडी लैंग्वेज आता है. नाउ आई विल शेयर अ सिचुएशन विद यू, जस्ट लिसन टू द सिचुएशन एंड लेट मी नो कि क्या वो कम्युनिकेशन इफेक्टिव है या नहीं है. There are two guys, Tom and Henry. They are friends, और वो अपने आप से बात करते हैं एक दूसरे से. Tom, Hi Henry, how are you? Henry बोलता है, What's up bro? Tom, I'm going for a walk. Would you like to join in? Henry says, I'm hungry. I want to have something. Okay? Now, how many of you think that it is an effective communication? Please give me a thumbs up. A thumbs down if you think it's not. Okay, Akshita says yes. Pulkit says yes. Nishtha says yes.
टाकी हेनरी आप कैसे हो, और इस पर हेनरी ने उसको क्या आंसर देना चाहिए था, गुड, और आंसर दिया इंस्टेड उसने कहा व्हाट्स अप ब्रो। तो क्या उसका आंसर क्वेश्चन के अकॉर्डिंग था? था क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। कोई आपसे पूछता है हाउ आर यू तो आप क्या बोलते हो, आई एम गुड, या आप पूछते हो व्हाट्स अप, तो वो नहीं था, इट्स अ थम्स डाउन, राइट। सिमिलरली टॉम ने जब उससे पूछा आई एम गोइंग फॉर अ वॉक वुड यू लाइक टू जॉइन इन, और हेनरी क्या बोलता है आई एम हंग्री आई वांट टू हैव समथिंग, आप ऐसे बोलोगे या कहोगे नो नो आई एम राइट आई थिंक, आप ऐसे बोलोगे ना, ये ऑफ द ब्लंट होकर करोगे, तो ये इफेक्टिव कम्युनिकेशन नहीं है। नाउ थिंक कि हम इसमें क्या कर सकते हैं कि ये जो क्वेश्चन है ये इफेक्टिव हो, कैसे हम इसे इफेक्टिव कम्युनिकेशन बना सकते हैं। सो तो क्या कर सकते हैं, किस चीज का हमें ध्यान रखना चाहिए? पीयूष, पीयूष गुप्ता प्लीज अनम्यूट। यस मैम। प्लीज शेयर। हाँ जी, कैसे आप कम्युनिकेशन को इफेक्टिव बना सकते थे, क्या कर सकते हैं हम? बताइए। मैम आपकी आवाज नहीं आ रही। आपने आपने एग्जांपल सुना? नो मैम। ओके ध्रुविका। मैम हमेशा हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि वो क्या बोल रहा है, हमें उसी चीज का जवाब देना चाहिए, हमें हमें अलग से कोई क्वेश्चन नहीं बनाना चाहिए। वेरी ट्रू, कि जो आपसे पूछा जा रहा है आप उसी का ही आंसर करो, तो डेफिनेटली जो हमारी कम्युनिकेशन है वो एंगेजिंग होती है और इफेक्टिव होती है। और क्या क्या होगा वर्बल कंपोनेंट सोचो, कोई आपको और कब सुनना पसंद करेगा? एक तो जब आप आंसर करोगे वैसे ही जैसे आपसे कोई पूछ रहा है, राइट, तो उसको इंटरेस्ट आएगा। और आप क्या वर्बल कंपोनेंट पे डाल सकते हो ताकि आपकी कम्युनिकेशन इफेक्टिव हो सके, सोचो। कम ऑन पीपल थिंक, कैसी होनी चाहिए कॉन्वर्सेशन? निष्ठा वुड यू लाइक टू ट्राई? यस मैम। मैम ने पूछा था हाउ आर यू, तो उसको बोलना चाहिए था आई एम फाइन, हाउ आर यू आल्सो। और जब टॉम ने पूछा था कि आपको वॉक पे चलना है तो उसको बोलना चाहिए था यस। तो इसका वही पॉइंट हुआ ना बेटा कि हमें फोकस कॉन्वर्सेशन पे करना चाहिए कि हमसे क्या पूछा गया है हम वही बोले, राइट, या जो कॉन्टेक्स्ट है हम उसी के बारे में बात करें। ओके, उसके अलावा लेट्स कंसिडर कि अगर मैं कोई ऐसे वर्ड्स यूज करूं जो थोड़े डिफिकल्ट हैं आपके समझने में, क्या आपको मेरी कॉन्वर्सेशन में इंटरेस्ट आएगा? गिव मी अ थम्स अप इफ यस, गिव मी अ थम्स डाउन इफ नो। नो। ओके, निष्ठा सेज नो डेफिनेटली, आदित्य सेज नो, okay, Mohammed Asad says no, right, so Vivan says no, Sarthak says no, alright, so definitely agar main bahut difficult language use karungi jo aapko pata hi nahi hai to aapko koi interest nahi aayega, uske alawa agar main rudely baat karungi interest aayega? Yes for thumbs up, no for thumbs down, tell me yes or no if I'm talking to you rudely. Sarthak, would you like to listen to me if I'm rude to you? Yes. Okay. Why? Unmute yourself. मैम अगर आप डिफिकल्ट लैंग्वेज नहीं बोलोगे तो मैम हमें समझ में नहीं आएगा, और अगर आप इजी लैंग्वेज बोलोगे तो हमें समझ में आएगा। राइट, अभी मैंने पूछा रूड लैंग्वेज, अगर मैं आपसे रूडली बात करती तो आपको समझ आएगा, तो आपका मन करेगा मेरे को सुनने का? नो मैम। नहीं, तो इसलिए हमें पोलाइटली बोलना चाहिए, राइट? और अगर मैं बहुत जल्दी जल्दी बोलूं, व्हाट आर यू डूइंग, इज एवरीथिंग डन, समझ आएगा?
इंटरेस्ट आएगा? नहीं आएगा। तो इसलिए हमें अपनी स्पीड का भी, हमें अपनी स्पीड का भी ध्यान रखना पड़ेगा। या बताओ, अगर मैं जल्दी जल्दी स्पीड पे बोलूंगी समझ आएगा कुछ? तो नहीं आएगा ना, तो फिर इफेक्टिव कम्युनिकेशन नहीं होगा। तो इसलिए मुझे हर वर्ड इतने ध्यान से बोलना है, धीरे बोलना है कि सामने वाले को समझ आए। और आपने ऑब्जर्व किया होगा, कभी कभी जब आपकी मैम पढ़ा रही होती है, उनको कोई इम्पोर्टेंट वर्ड आपको जब बोलना होता है तो वो थोड़ी लाउडली बोलती है, चिल्ड्रन दिस इज इम्पोर्टेंट, वो उस वर्ड पे एम्फोसाइज करती है ना। या अगर मैम कोई न्यू टर्म सिखा रही है, लेट्स से फोटोसिंथेसिस, सो द प्रोसेस इज कॉल्ड एज फोटोसिंथेसिस, राइट? तो मैम उस पे एम्फोसाइज करती है ना। तो ऐसे ही जब हमें कुछ इम्पोर्टेंट किसी को बोलना है ना, तो हमें थोड़ा सा उसे एम्फोसाइज करना पड़ता है, थोड़ा सा वहां पे अपना वॉल्यूम बढ़ाना पड़ता है, फिर लो करना पड़ता है। ये वॉइस मॉड्यूलेशन होता है, तो ये भी इफेक्टिव कम्युनिकेशन का पार्ट है। ओके, उसके अलावा अगर मैं बहुत लॉन्ग लॉन्ग सेंटेंसेस बोलूं, आपका कोई ट्रैक रहेगा कि मैं क्या बोल रही हूँ? आप सुनोगे मुझे? अगर मैं बहुत लॉन्ग बड़े बड़े सेंटेंसेस बोलूंगी तो गिव मी यस फॉर थम्स अप एंड नो फॉर थम्स डाउन सो दैट आई गेट योर आंसर। टेल मी। ओके, सर्वांग सेज नो, पुलकित सेज नो, पीयूष सेज नो, आदित्य सेज नो, विवान सेज नो, मोहम्मद साद सेज नो। Alright. So yes, अगर मैं बहुत बड़े बड़े sentences बोलूंगी तो भी नहीं समझ आएगा, तो इसलिए मुझे short sentences use करने हैं। तो ये सारी चीजें जब आप apply करते हो ना, ये आपका होता है verbal communication, verbal बोलने वाला, spoken language, कि हम कैसे words use कर रहे हैं, हम किसी को hurt नहीं करें, हमारी language ऐसी ना हो, हम डिफिकल्ट लैंग्वेज यूज ना करें, हम बहुत बड़े सेंटेंसेस यूज ना करें, हम बहुत जल्दी जल्दी नहीं बोले, पोलाइटली बोले। ओके, सो दीज आर द पार्ट, दिस ऑल इज द पार्ट ऑफ योर वर्बल कंपोनेंट। अब आते हैं नॉन वर्बल कंपोनेंट पे। क्या लगता है नॉन वर्बल कंपोनेंट, बॉडी लैंग्वेज पे क्या ध्यान होना चाहिए, कैसी होनी चाहिए बॉडी लैंग्वेज? सोचो कि हमारी कम्युनिकेशन इफेक्टिव हो तो कैसी बॉडी लैंग्वेज होनी चाहिए आपकी? सोचो क्या होना चाहिए। ओके, कार्तिके। यस मैम। यस कार्तिके, बताइए मैम, रिपीट द क्वेश्चन। द क्वेश्चन इज कि नॉन वर्बल आपकी बॉडी लैंग्वेज मैम, दीपिका मैम, योर वॉइस इज नॉट ऑडिबल। गगन मैम, उसका हमारा फेशियल नॉर्मल होना चाहिए। नॉर्मल होना चाहिए का मतलब? मतलब हम जैसे बोल सकते हैं मैम, हमें वैसे ही बोलना चाहिए। ओके, फेशियल एक्सप्रेशन यानी बेटा आपके लुक्स कैसे होने चाहिए? शुड यू बी स्माइलिंग और शुड यू सीम नर्वस, कैसा दिखना चाहिए? मैम हमें स्माइली रहना चाहिए। राइट, तो जब आप किसी से बात कर रहे हो, इट्स नॉट लाइक कि आपको आर्टिफिशियली स्माइल देनी है, ऐसा नहीं करना आपने, बट एक जो नेचुरल रहता है ना वो रहे। क्योंकि अगर आप बोलते हो डर रहे हो, लेट्स से, या आप नर्वस हो रहे हो, तो एक बात बताओ, अगर आप कोई लाइन भूल भी गए, भूल ऐसे रहे हो ना, तो और को तो नहीं पता आप कुछ भूल गए हो, तो इसलिए वो नर्वसनेस आप मत दो, क्योंकि अगर वो आपके फेस पर आएगी, वो आपके बॉडी में भी आएगी। फिर जो शोल्डर्स हमारे बैक की तरफ होने चाहिए, पीछे होने चाहिए, जब हम कॉन्फिडेंट है हम वो ड्रूप नीचे की तरफ आ जाते हैं, राइट? फिर हम अटक अटक के बोलने लगते हैं थोड़ा, वो इसी वजह से है। अगर आपको कुछ वर्ड मिलने में डिफिकल्टी हो रही है कि मैं क्या बोलना, टेक अ पॉज, इट्स ओके टू पॉज,
कोई गलत बात नहीं है, 2 मिनट के पॉज ले पूछना कि एक लिए आपको क्या बोलना है. ओके, सो टेक अ पॉज, थिंक एंड देन स्पीक, सो दैट जो नर्वसनेस नहीं तो आपका हमारे फेस पर आती है ना, दैट्स नॉट करेक्ट. ओके, सो पे अटेंशन टू दैट ऑलवेज. अब मैं, और आपको क्या लगता है, हाउ योर पोस्ट बी, ओके हाउ शुड बी योर पोस्ट बताओ, आपका पोस्ट बैक स्ट्रेट होना चाहिए या मैं ऐसे स्लाउच कर जाऊं, अच्छी लगूंगी मैं ऐसे ऐसे स्लाउच करके या कभी ऐसे बैठ के बात करता हुआ, अच्छा लगेगा कोई? No, so you have to sit smartly. और जब हम ऐसे smartly बैठते हैं ना, so our chest comes a bit out and shoulders go back. This is your confident pose. That's how we sit and that's how we talk. Okay? वो आप किसी से one to one बात कर रहे हो या आप सबको address कर रहे हो. In both the scenarios, it has to be same. All right? Right here in, yes, you should be smiling. So smiling मतलब अब मैं ऐसे करके पढ़ाऊंगी आपको लगेगा ना मैम कितना artificial smile दे रही है. Yes or no? But this, when I talk to you like this, that's my natural smile. So you can see that natural smile. So that's how it should come. And if you have observed ever, मैं जब भी session ले रही होती हूँ, कभी आपने एक चीज observe करी है, मैं अपने hands को बहुत use करती हूँ. Have you ever observed it? Give me a thumbs up if you have observed. I generally use my hands a lot. Okay, Mohammed Asad, then Pakhi says is Dhruvika, Kavya, right. So that's your gesture. ये gestures होते हैं. अगर आप खड़े होके किसी से बात कर रहे हो, बहुत सारे लोगों से बात कर रहे हो, तो हम एक ही जगह नहीं होते, हमें थोड़ा सा movement करना होता है, थोड़ा सा hand वगैरह हिलाना होता है. उससे क्या होता है कि जो सुन रहा है ना बात को, वो bore नहीं होता movement से. Okay? So pay attention कि आप थोड़ा सा gestures हो आपके उसमें communication में. और उसके अलावा आपकी speech पे focus होना चाहिए कि आप बहुत ज्यादा जल्दी नहीं भाग रहे, बहुत धीरे धीरे नहीं बोल रहे. अगर मैं ऐसे बोलूं, ओके पीपल टेक आउट योर बुक, यू विल लाइक टू लिसन टू मी, यू विल फील लाइक स्लीपिंग मोर, राइट? तो इतनी स्लो भी मत बोलो, इतना फास्ट भी मत बोलो, करेक्ट पेस पे बोलो कि सामने वाले को इंटरेस्ट आए. और सबसे इंपॉर्टेंट बात, वो बात बोलो जो सामने वाले को इंटरेस्ट करे. फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं शॉपिंग करना पसंद करती हूँ, ठीक है, और मेरी फ्रेंड से मैं बात कर रही हूँ, अब मैं उससे सिर्फ अपनी शॉपिंग की बात करती रहूँ, आज मैंने ये लिया, कल मैं ये लेने जाऊंगी, मंडे को मैंने ये खरीदा, और मेरी फ्रेंड को फुटबॉल में इंटरेस्ट है, तो क्या उसको मेरी बात सुनने में मजा आएगा? आएगा, या वो बोर हो जाएगी? बोर हो जाएगी ना. तो इसलिए सिर्फ ये ही नहीं कि आपको क्या पसंद है बोलो, आपको पता होना चाहिए जिससे आप बात कर रहे हो उसे क्या पसंद है. तो कम्युनिकेशन दोनों तरफ से होना चाहिए. ओके, सो यू शुड बी इक्वली पार्ट ऑफ बोथ द थिंग्स, कि आप अपना मैसेज भी कन्वे कर रहे हो और सामने वाले का भी सुन रहे हो, उसको भी इंटरेस्ट है ताकि कम्युनिकेशन में. क्लियर? आर वी ऑल क्लियर अबाउट इट? एनीवन हैज एनीथिंग टू शेयर? बिकॉज दैट इज व्हाट इज आवर लर्निंग फॉर टुडे. Being effective communicator, जिसमें हम effective communication का meaning समझे कि सामने वाला क्या बोल रहा है, हम वो सुने, और हम जब बोल रहे हैं सामने वाला सुने, right? तो हम सुन भी रहे हैं और हम बोल भी इतने अच्छे से रहे हैं कि हमारी बात सब सुने. That makes effective communication. Okay? और उसके दो components होते हैं, verbal, जिसमें आपकी लैंग्वेज आती है कि आप कैसे वर्ड्स यूज करते हो, आप कैसे बोल रहे हो, पोलाइटली बोल रहे हो, रूडली बोल रहे हो, शॉर्ट सेंटेंसेस में बोल रहे हो, लॉन्ग सेंटेंसेस में बोल रहे हो, बहुत जल्दी जल्दी बोल रहे हो, धीरे बोल रहे हो, और टू द पॉइंट बोल रहे हो या नहीं बोल रहे हो. ओके, तो ये सारा आपका वर्बल में आता है. और नॉन वर्बल कॉम्पोनेंट में आपका बॉडी लैंग्वेज आता है, जिसमें आपके जेस्चर्स होते हैं, आपका फेशियल एक्सप्रेशन होता है, आपका स्पीच होता है, वॉइस मॉड्यूलेशन होता है कि आप इंपॉर्टेंट सेंटेंसेस पे थोड़ी सी आवाज तेज कर रहे हो, बाकी में कम कर रहे हो. ओके, सो ऑल दिस बिकम्स योर नॉन वर्बल कॉम्पोनेंट. और पता है सबसे अच्छी बात पता है क्या है? We all can become good communicators and effective communicators. You know why?
बिकॉज इट्स अ स्किल. तो जितना आप इसको ट्राई करोगी, प्रैक्टिस करोगी ना, आप उतने ही अच्छे कम्युनिकेटर बनते जाओगे. ओके, सो टुडे सेशन वी हैव फोकस्ड मोर ऑन स्पीकिंग, कि हम कैसे बोले कि हमारी कम्युनिकेशन इफेक्टिव हो. ऑल राइट, एंड आई विल जस्ट शेयर द होमवर्क विद यू इन द चैट. आप अपने बुक से रीड करना जो आज हमने डिस्कस किया है ना, जस्ट रीड दैट पार्ट ताकि आपको क्लैरिटी हो थोड़ी. ओके, सो दैट यू स्टार्ट वर्किंग ऑन दिस स्किल. सो यू हैव टू रीड, just a second, I wrote this wrong spelling. So read page 77 and 76 and 77, sorry. 76 and 77 of, and do page 78 of your book. तो पेज 76 और 77 थ्योरी है, आप रीड करिएगा. और 78 इज अबाउट द वॉल्यूम, कि हमें हमारा वॉल्यूम कैसे होना चाहिए बात करते टाइम कहां पर. ऑलराइट, इट्स रिलेटेड टू दैट, सो जस्ट कंप्लीट दैट. सो दिस इज योर होमवर्क, जस्ट डू इट एंड वी मीट अगेन नेक्स्ट. टिल देन हैव अ वंडरफुल डे एंड एंजॉय योर डे. सी यू ऑल, बाय. Bye, people. The meeting is over. Bye. You all can unmute. Excuse me, ma'am. Bye, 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 ma'am. Excuse me, ma'am. Question to the. Okay, wait. आपने क्या करा था बुकमार्क में? मैम, excuse me मैम, जो पहले वाले क्लासेस में आपने क्या करा था बुकमार्क में? We did moral values बेटा, we did moral values. मैम, आप मुझे एक बार चैट बॉक्स पे भेज सकती हो क्या करा था आपने? Excuse me मैम. हमारे जो थीम था बेटा वो moral values and character था. Excuse me, ma'am. Values and good choices are moral values. Excuse and me, ma'am. Okay, ma'am. आपने ma'am कुछ करा है? दिया भी था homework में. Better that I'll have to check because that's not open with me right now. The document where I've written it. Okay. नहीं तो आप अपने friend से एक बार पूछिएगा. It was a homework. Excuse me, Mamu. Yes, Lakshita. Mammy, जो आपने chat box में page numbers भेजे, वो हमें कौन सी book में पढ़ने हैं? Dewdrops is the book. Mam, कौन सी? Dewdrops, बेटा, आप life skill session में first time आए हो? मैम वो हमारी yes, मैम वो हमारे पास बुक नहीं है ना, इसलिए बेटा बुक तो आपके बुक सेट में ही आ गई थी बिगिनिंग ऑफ दिस सेशन. जस्ट चेक इट वंस और चेक, जस्ट चेक इट विद योर मैम, बिकॉज सब बच्चों को बिगिनिंग ऑफ द सेशन में ही बुक्स मिल गए. ओके, ऑलराइट, ओके देन पीपल, सी यू ऑल, बाय मैम. Thank you.